हेलो दोस्तों, आप सभी भाइयों का स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो अपने पास एक महिंद्रा 575 DI XP और महिंद्रा अर्जुन 605 ये दो ट्रैक्टर है। आप सभी भाई कमेंट करें, ये दो भी टोचन करवा दे क्या? अभी तक मैंने टोचन तो नहीं की है, बट ये फर्स्ट टोचन रहेगी। आप सभी भाई कमेंट में बताइए, क्या करवा दे दो महिंद्रा की टोचन या फिर बहादुर घोड़े से टोचन करें? जल्दी कमेंट में बताओ और मिलते हैं नए वीडियो में।